Last player standing. Start. हो गया ओ शिट भाई स्पाइक मिल गया आ गया मैं नाइफ लेके आ गया सो व्हाट इज अप गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। इट्स राफ ओवर हियर और मैं आपको एक नई चीज़ बताना चाहता हूँ कि मैं अपना पीसी बेच चुका हूँ और अभी मेरा नया पीसी तैयार हो रहा है जो यहाँ पे फिट होगा। तो अभी कुछ टाइम लगेगा। स्टिल यूट्यूब पे वीडियोस आते रहेगी तब तक, जब तक मेरा पीसी तैयार नहीं होता तब तक मैं PGMI की वीडियोस डालूंगा, बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया की। और अभी तो मेरा हाथ सेट नहीं है इस गेम में एनीमोर, तो ट्राई करेंगे। रुको जरा सबर करो। देखो भाई, ये जो मेरे कपड़े दिख रहे हैं उसका पैर देखो। मेरी एक टांग नकली है। मैं हॉकी का बहुत बड़ा प्लेयर था। एक दिन उदय भाई को मेरी किसी बात पे गुस्सा आ गया तो उन्होंने मेरी हॉकी स्टिक से मेरी टांग तोड़ दी। और दिल कितने अच्छे हैं कि उन्होंने उसी हॉकी स्टिक को उठाया और मुझे हॉस्पिटल ले गए और उन्होंने मेरा अस्पताल करा। आज मैं उनके साथ हूँ। जब भी मुझे बोलते हैं मैं बोलने लगता हूँ। अब मैं कभी नहीं बोलता कि मेरी एक टांग नकली। उदय भाई दिल के बहुत साफ और बहुत अच्छे इंसान है। ये टांग उठा के ये क्या क्या हरकत कर रहे हो? तुम्हारी भी टांग तोड़ दूंगा और फिर बोलोगे ओ ओ माय गॉड टूरू लव। चुप कर